स्वस्थता फाउंडेशन की तरफ से आप लोगों को स्वागत और सुस्वागत। हम जान रहे हैं वन पॉइंट थेरेपी, यानी कि एक सिंगल पॉइंट से हमारा जो भी प्रॉब्लम है उस प्रॉब्लम को सोल्यूशन मिल जाएगा। हम देख रहा है कि कोल्ड और कॉफ के बारे में जान रहे हैं। आज ब्रोंकाइटिस ब्रोंकाइटिस के बारे में जानेंगे। ठीक है, इसका पहला मैं बोल रही हूँ कि आप लोग प्रैक्टिस कीजिए। जिन लोगों ने मैंने जो भी पॉइंट्स बताया है उस पॉइंट को मार्क करके व्हाट्सएप में डालना पड़ेगा। ठीक है, जरूरी है। जिसको सर्टिफिकेट चाहिए वो लोग अपने पॉइंट को मार्क करके भेजिए और उसी को हमें चांस दूंगी कि क्वेश्चन पूछे। जो प्रैक्टिकल करेंगे, जो एक्शन टेकर है, जो अच्छी तरह से समझेंगे और प्रैक्टिस करेंगे, उन लोगों को हम प्रैक्टिस सर्टिफिकेट भी देंगे और क्वेश्चन पूछने का अवसर भी देंगे। ठीक है, इसलिए आज जो भी हम टीच करते हैं, पॉइंट्स को सेलेक्ट करते हैं, उस पॉइंट के बारे में जानिए और अपने हाथ के ऊपर मार्क करके आपको प्रैक्टिस का है ना, एक व्हाट्सएप ग्रुप उसमें डालना है। ठीक है, तो आपका परफेक्शन हो जाएगा, इसलिए हम बोल रहे हैं। ठीक है, जो भी आपका क्वेश्चन है, जो हमने आज टॉपिक चुना है उस टॉपिक के बारे में होना चाहिए। ठीक है, अभी आज का टॉपिक है ब्रोंकाइटिस। हम ब्रोंकाइटिस के बारे में जानेंगे, किस तरह से सिंगल पॉइंट्स में ब्रोंकाइटिस को क्यूर करना है। पहले हम जानना पड़ेगा कि ब्रोंकाइटिस क्या होता है। ब्रोंकाइटिस का मतलब है एक तो लंग का डिसीज होता है, तो हमें लंग्स के बारे में थोड़ा जानना चाहिए, है ना। लंग्स क्या होता है? इज ए सॉफ्ट टिश्यू से बना हुआ एक ऑर्गन होता है। ठीक है, फेफड़े में क्या होता है, लेफ्ट और राइट दो लंग्स होता है। उसमें लेफ्ट में 2 लोब होता है और राइट में 3 लोब होता है। इसका सिस्टम बहुत ही अच्छा तरह से बना गया है कि जो हम एयर को ब्रीथिंग करते हैं वो एयर हमारे नॉस्ट्रिल के से लेकर हमारे लंग्स तक पहुंचती है। जो पहुंचने के वक्त में क्या क्या गुजरना पड़ेगा कि लंग्स यानी कि थ्रोट, पहले नॉस्ट्रिल से, बाद में हमारे थ्रोट में, बाद में ट्रेकिया। ट्रेकिया यानी कि वो किस तरह से होता है, हमारे जो ट्रीज होते हैं ना, पौधे पौधे होते हैं ना, उसके जो ब्रांचेस होते हैं ना, इस तरह से ट्रेकिया बनता है। इस तरह से ट्रेकिया बनता है, उसके उसमें भी ब्रांचेस होता है। वो ब्रांचेस को ब्रोंकियल्स बोलते हैं। वो तो छोटी छोटी होते हैं। उसके उसमें भी और एक होता है, उसे क्या बोलते हैं, alveolus। जो alveolus होता है वो एयर एक्सचेंज करता है, यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन का एक्सचेंज करने का काम वही करता है। ये तो रेस्पिरेशन का एक छोटा सा एक्सप्लेनेशन है। इसमें क्या होगा, लंग्स में 4 लीटर से 5 लीटर तक ऑक्सीजन एक्सचेंज होता है, वो स्टोर करता है। इतना कैपेसिटी लंग्स में होता है। जब ऑक्सीजन की कैपेसिटी कम होने लगता है तो लंग्स की बीमारी स्टार्ट होना लगता है। इसलिए लंग्स को अच्छी तरह से, ठीक तरह से हमें देखभाल करना चाहिए। एक मिनट, लंग्स की देखभाल करना जरूरी होता है। इस लंग्स में जब ब्रोंकाइटिस का अ, होता है हमारे शरीर में, तब ब्रोंकियल्स यानी कि और ट्रेकिया का ब्रांचेस होता है ना, वो स्वेलिंग हो जाता है। इसी कारण क्या होता है, एयर का पैसेज, जो ऑक्सीजन आना है, कार्बन डाइऑक्साइड बाहर जाना है, ये तो लंग्स का प्रोसीजर है। उसमें क्या होगा, दिक्कत होगी। द ऑक्सीजन कैन नॉट पास इनसाइड ऑफ द लंग्स, सो दैट प्रॉब्लम विल अकर। इसीलिए ब्रोंकाइटिस का शिकार बन जाते हैं। Bronchitis. Today we are going to discuss about the bronchitis. In the lungs, we know that there is 2 lobes. Left lungs contains 2 lobes and right lungs contains 3 lobes. This is the airway passage.
It is starting from the nostrils, where we have to start with the breathing. When air enter in our body, it passes through the trachea, and then some branches are opening. We call it as a trachea. This trachea also contains the branches. We call it as a bronchioles. And also these bronchioles also contains the some alveolar structure. So this is the main alveolus is the main where it will exchanges the gases, that is oxygen and carbon dioxide with the capillaries, small capillaries. So that this is the procedure happens in our body. This is a respiratory procedure. So that the air will be exchanges happen. In the case of the bronchitis, what happens? These bronchioles may occur and it may change in their size, that is it becomes swelling, so that the air passage will be blocked. So the person will suffer as a bronchitis. This is the basic view of the bronchitis. Okay, now we should know why what is the causes of bronchitis. हमें जानना जरूरी है कि ब्रोंकाइटिस का कॉजेस क्या होता है। इसमें ब्रोंकाइटिस में अक्यूट भी आता है और क्रोनिक, यानी कि 1 वीक से 2 वीक से जो लंग्स के डिसीज होता है, जो कोल्ड और कफ होता है, वो उसे हम क्या बोलते हैं? अक्यूट डिसीज बोलते हैं, यानी कि अक्यूट ब्रोंकाइटिस। जिस व्यक्ति में लॉन्ग टर्म यानी कि 3 मंथ से जो कफ होता ही रहता है, खांसी होता ही रहता है, उस व्यक्ति में शायद क्रोनिक ब्रोंकाइटिस होता है। ठीक है, इसमें काजेस क्या है? एक तो वायरस इन्फेक्शन हो सकता है, नहीं तो बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो सकता है। अभी वो भी रीजन नहीं है तो जो व्यक्ति स्मोकिंग ज्यादा करता है, वो भी रीजन हो सकता है। नहीं है तो जो व्यक्ति का वातावरण, जो वो व्यक्ति सराउंडिंग यानी कि पोल्यूशन में है या फैक्ट्री के अंदर काम करता है, नहीं तो वो एयर पोल्यूशन जहाँ है उस जगह में वर्क करता है, उसका ऑक्यूपेशन वहां होगा शायद। नहीं नहीं है तो और भी एक रीजन है, जो व्यक्ति में फ्लू जब फ्लू आता है ना, कभी कभी वो वायरस हमारे बॉडी में ही रह जाता है, उसी कारण भी ब्रोंकाइटिस आ सकती है। और वो कंटिन्यू हो, जब ब्रोंकाइटिस अक्यूट ब्रोंकाइटिस होता है, जब हमने ठीक तरह से ट्रीटमेंट नहीं दिया तो कहा वो क्रोनिक बन जाता है। ठीक है, what are the causes of the bronchitis? The one reason is that because of the virus, it enter in our body by our surroundings, or it may be by shaking the hands. The person who is coughing, he cannot wash their hand, he gave the shake hand to another person, it may be the causes. And the person may be smoker, otherwise the person may suffer flu from past 1 week. And one more reason is the person is exposed to some air pollution area, that is his occupation in the factories. And it also may be causes of tobacco. What are the lifestyle is also very important. These are the causes of the bronchitis. In some cases we can see genetically or hereditary, the parents who has the asthma like that, so in that case the chances are more the next generation may be occurs. So these are the causes of the bronchitis. And what are the symptoms? We should know the symptoms. During bronchitis, the person he may cough with the mucus. जब व्यक्ति कॉफ करता है यानी कि खांसी होता है, उस व्यक्ति जब भी वो कॉफ करता है उस वक्त उसके थ्रोट में म्यूकस आता है, ये भी एक सिम्टम होता है। परसिस्टेंस ऑफ कॉफ यानी कि कंटिन्यूअसली ही विल कॉफ, जो
और हमें वो ब्रेक नहीं होता, कंटिन्यूअसली वो कॉफिंग करता ही रहता है। और वीजिंग, हमें पता है वीजिंग होने से क्या होगा, साउंड आएगा। जब हम ब्रीथ इन ब्रीथ आउट के लिए बहुत ही कष्ट हो जाता है, उस वक्त जो व्यक्ति में वीजिंग है उस वक्त उस व्यक्ति में साउंड आता है। ठीक है, ये भी एक रीजन है, एक ही सिम्टम है। उसके अंदर फीवर भी हो सकता है और सोर थ्रोट हो सकता है। बॉडी में बहुत ही पेनफुल हो सकता है, हेडेक भी हो सकता है, साइनोसाइटिस भी हो सकता है और कुछ लोगों में चेस्ट कंजेशन भी हो सकता है। ठीक है, उसका चेस्ट एरिया में कंजेशन होगा जो ब्रीथिंग के लिए बहुत ही कष्ट होगा। ये सभी वो सिम्टम्स हैं। उसका थ्रोट में भी इचिंग हो सकता है, इन्फेक्शन के कारण हमें पता है किस तरह से इरिटेशन होता है। वो सभी यहाँ जस्ट ब्रोंकियाटिस के कारण ही ये सभी प्रॉब्लम हो सकता है। ठीक है, ये तो हमारे ब्रोंकाइटिस के कुछ लक्षण के बारे में हमने जाना है। अभी हम पॉइंट्स के ऊपर आएंगे। जिस व्यक्ति में जब भी वो कफ होता है ना, क्या है इस ब्रोंकाइटिस में और भी एक सिम्टम है, व्यक्ति में म्यूकस की सेक्रीशन ज्यादा होता है। ठीक है, उस व्यक्ति में म्यूकस की सेक्रीशन ज्यादा होता है। दैट पर्सन विल सेक्रीट मोर क्वांटिटी ऑफ द म्यूकस। ये सभी टेस्ट के बारे में टेस्ट किया तभी हमें पता चलता है। इस सिम्टम्स को देखने के बाद हमें जो इस अक्यूट में होता है जो ब्रोंकाइटिस, हम क्या कर सकते हैं, इसे छोड़ दिए तो ठीक तरह से ट्रीटमेंट ना दिए, इसे नेग्लिजेंस में छोड़ दिया है, उस वक्त क्या होगा, वो क्रोनिक ब्रोंकाइटिस की तरह से कन्वर्ट हो जाएगा। वो हमें बहुत ही सफर हो जाते हैं। जो व्यक्ति क्रोनिक ब्रोंकाइटिस में है वो व्यक्ति बहुत ही सफर होता है। इसलिए जब भी हमें खांसी या कोल्ड हो तभी हमें इस पॉइंट्स को नजरअंदाज कर, नहीं करते हुए इस पॉइंट को डालना है और अच्छी रिजल्ट लाना है। ठीक है, ओके। अभी जहां मैंने बताया कि क्रोनिक ब्रोंकाइटिस, उसे और भी कुत्ता कासी भी बोलते हैं, वूफिंग कॉफ बोलते हैं ना। इस कंटिन्यूअसली वो पर्सन खांसी होता ही रहता है। इट कैन नॉट बी कंट्रोल्ड। इट मे बी हाफ एन आवर, 1 hour, वॉट एवर इट मे बी, इट विल टेक दैट मच ऑफ टाइम। कंटिन्यूशनली वो कॉपिंग करता ही रहता है। उस वक्त लंग 1 पॉइंट होता है, लंग्स 1 पॉइंट को हम यूज करते हैं। ठीक है, LU1 को देखना है हमें। इस वक्त तो थी, अभी चली गई। एक बार ट्राई करती हूँ। ठीक है, वो शेयर नहीं हो पा रहा है। ठीक है, भी दिख रहा है शायद। ठीक है, लेफ्ट हैंड का है। अभी पॉइंट डिटेक्ट करूंगी तो आपको समझ में आ जाएगा। ठीक है, जहाँ हमारे हाथ है उसमें क्या करना है, यहाँ देखिए ना, ये लाइंस होता है, उस लाइन के ऊपर एक पॉइंट आता है। देखिए LU1 यानी कि लंग्स पॉइंट, लंग्स का पहला पॉइंट है। देखिए शायद दिखाई दे रहा है शायद। ठीक है, इसमें लेफ्ट हैंड है,
ठीक है, यहाँ थोड़ा बड़ा कर रही हूँ आपको समझ में आने के लिए। ठीक है, दिख रहा है ना? एक मिनट। अभी दिख रहा है शायद, है ना? ये लंग्स का पहला पॉइंट है, LU1 हम बोलते हैं। ये पॉइंट बहुत ही गजब का पॉइंट है। जो व्यक्ति कंटिन्यूशनली कफ कर रहा है, खांसी हो रहा है, उस व्यक्ति में इस पॉइंट को क्या करना है, आपको प्रोब लेना है। ठीक है, के बाद आपको अच्छी तरह से प्रेशर करना है। जिस तरह से प्रेशर करेंगे आप, स्लोली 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 प्रेशर देना है आपको। ठीक है, स्लोली, इस तरह से स्ट्रेट प्रेशर नहीं देना है, स्लैंट प्रेशर देना है। इसके बाद क्या करना है, आपको मेथी पट्टी डालना है। मैंने बताया कि कल जो मेडी टेप होता है, उस मेडी टेप को लेना है, एक में मेथी दाना डालना है। ठीक है, इस मेडी टेप के अंदर एक मेथी दाना डालना है और उसके ऊपर चिपकना है, इस तरह से डाल देना चाहिए। ठीक है, ये लंग्स का पहला पॉइंट है, यानी कि LU1। जब भी हम पॉइंट्स को मेथी दाना डालने से पहले क्या करना है, पॉइंट को स्टिमुलेट करना ही है। जब भी हम स्टिमुलेट करेंगे तो ही पॉइंट एक्टिवेट होगा। कल से आपको क्या करना है, सबको इस तरह से मेथी दाना लगाना है और टेप को भी आपके आपके पास रखना है। ठीक है, हर एक पॉइंट को मेथी दाना लगा दीजिए, तो आपका प्रैक्टिकल सेशन भी हो जाएगा। और हाँ, सुनील जी आप तो कर रहे हैं, वेरी गुड, आपके पास है मेडी टेप, जो सेलो टेप होता है ना, वो सेलो टेप। हाँ ठीक है सुनील जी, हाँ इसी तरह से। एक्चुअली मेडी टेप होके सेलो टेप मत यूज कीजिए, वो तो चला जाएगा। हाँ ठीक है, आप सभी प्रैक्टिकल सेशन में रेडी है, वेरी गुड, बहुत ही खुशी हो गया आपको देखकर। ठीक है, इसी तरह से लगा लीजिए ना, आपको अच्छी रिजल्ट मिलेगी। और आप और किसी को भी लगा सकते हैं ना, जब भी हम करेंगे तो ही हमें पता चलेगा कि वो पॉइंट किस तरह से वर्क करता है। पहला अपने आप पर ट्रायल कीजिए, उसके बाद किसी और पर कर सकते हैं, ट्रीटमेंट का कर सकते हैं ना। इसीलिए कह रही हूँ, कल से आज भी कुछ लोग रखे हैं, वेरी गुड, कल भी रखे और कल भी सब लोग, जो जो व्यक्ति आए हैं आज, सब लोग इसके ऊपर मेथी दाना डालना है और फोटो खींच के मुझे व्हाट्सएप ग्रुप में डालना है। ठीक है, आपको अच्छा लगेगा जब हम प्रैक्टिकल करेंगे, तो हमें कॉन्फिडेंस होगा कि पॉइंट्स कितना पावरफुल है, हम कर सकते हैं। इसलिए तो प्रैक्टिकल सेशन बहुत ही यूजफुल होगा। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट के ऊपर जाएंगे, ब्रोंकाइटिस ड्यू टू इसिनोफिलिया, यानी कि हमारे ब्लड में ESR बढ़ जाती है, यानी कि इन्फेक्शन रेट बढ़ जाती है। ESR का मतलब इसिनोफिल सेडिमेंट रेट इसे बोलते हैं। वो हमारे ब्लड में ज्यादा हो गया है, तब भी क्या होगा, हमारे ब्लड का, हमारे बॉडी में इन्फेक्शन रेट जो है वो बढ़ गया है। इसलिए उस वक्त किस पॉइंट को हमें यूज करना है, इस पर्सन में क्या होता है, प्रातः काल में खांसी, प्रातः काल में ही उसको खांसी होता है। स्पेसिफिक टाइम इज ऑल्सो इम्पोर्टेंट टू डिटेक्ट द प्रॉब्लम्स विद इन अवर बॉडी। ठीक है, इस पॉइंट को डिटेक्ट करना है। एक मिनट, दूसरी पिक्चर को शेयर करूंगी। जस्ट वेट अ मिनट।
शेर नहीं ऊपर है। और एक बार ट्राई करती हूँ। आपको इजी हो जाएगा ना, इसलिए मैं ट्राई करेंगे बस। ठीक है, इसे दिखा देती हूँ। इस पॉइंट, जब प्रातः काल में आपको काशी होता है उस वक्त UB17 यानी कि यूरिनरी ब्लैडर का 17th पॉइंट को आपको प्रेडिक्ट करना पड़ेगा। ठीक है, उसे किस तरह से डिटेक्ट करना चाहिए? जो हमें बैक साइड होता है यूरिनरी ब्लैडर का, बैक साइड आता है पॉइंट। ठीक है, तब क्या करना है, आप अपने व्हाट्सएप में चार्ट्स भेजा है ना सर ने, उसे देखिए। ठीक है, आपको अच्छी तरह से पता चल। यहाँ भी हम 2 फिंगर्स के बीच में लाइन लगाना है, उसके बाद ये 2 फिंगर्स के मिडिल लाइन के थोड़ी सी इस तरह से जाना पड़ेगा हमें, यानी कि मिडिल लाइन में है। ठीक है, ये तो मिडिल लाइन हो गया। ठीक है, ये तो मिडिल लाइन हो गया। थोड़ी सी उस ओर, यानी कि थंब साइड थोड़ी डिस्टेंस में और एक लाइन लगाना है, तो आपको पॉइंट डिटेक्ट करने के लिए इजी हो जाएगा। ठीक है, उस लाइन के टिप, यानी कि ये रिस्ट लाइन होता है ना, उस लाइन के ऊपर लगाना है। जो टिप होता है थोड़ा तो टेढ़ा हो गया है, लेकिन आपको समझ में आ रहा है शायद। जो सेंट्रल लाइन के थोड़ी उस ओर जाना है, उसमें एक लाइन लगाना है, और नीचे ये रिस्ट लाइन होता है ना, उसके लास्ट पॉइंट होता है, रिस्ट लाइन में भी वो पॉइंट आता है, उसे UB17 बोलते हैं। ठीक है, इसी पॉइंट में भी आप स्टिमुलेट करना है ठीक तरह से। ओके, व्हाट्सएप में भेज रहे हैं सभी पॉइंट को, आज भेजेंगे ना सभी, जितना लोग हैं 20 मेंबर्स हैं, देखना है 20 मेंबर्स में कितने लोग भेजेंगे। ओके, इस पॉइंट को प्रेशर करने से ही क्या होता है, आपका कॉफी का जो खांसी होता है ना, वो कम हो जाता है। इस तरह से दोनों पॉइंट हो गया, एक तो LU7 और दूसरी वाला UB17। ठीक है, वो ब्लड के रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम है उसे क्लियर करता है UB17। अब थर्ड पॉइंट आता है थ्रोट अक्यूलेशन, यानी कि गला बैठना। गला बैठ जाता है कुछ लोगों में, है ना, तब भी हमें एक पॉइंट को स्टिमुलेट करना है, जो है गॉल ब्लैडर 35। इसमें गॉल ब्लैडर 35 होता है। हमने कल देखा गॉल ब्लैडर 34 देखा है, आज हम गॉल ब्लैडर 35 एक्टिवेट करना है, यानी कि मिडिल फिंगर में मिडिल लाइन में आता है ये, जहां हमने कल देखा कि 35 यहाँ है, सॉरी 34, आज 35 करेंगे, थोड़ी ऊपर। ठीक है, मिडिल फिंगर में जो सेंट्रल लाइन में जो क्रीज आता है उसमें थोड़ी ऊपर 34 है, उसके ऊपर 35 है। कल हमने जाना कि 34 अब 35 है। ये 35 किसके लिए है? गला बैठता है ना, उसी रीजन के लिए हम 35
हाँ, थोड़ा ऊपर होना चाहिए सोनिया जी, थोड़ी ऊपर। ठीक है, इसे आप प्रेशर कीजिए और मेथी दाना लगा दीजिए। हाँ, प्रेशर किस तरह से करना है और एक बार दिखाती हूँ। आपका प्रेशर उस तरह से नहीं हो रहा है, किस तरह से करना है। आप होल्ड करने का, इस तरह से होल्ड करना है। जो भी प्रोब है आपके पास, होल्डिंग पोजिशन शुड बी इन दिस वे। ओके, यू हैव टू गिव ए प्रेशर लाइक ए जेंटल प्रेशर, जेंटली प्रेशर करना है। ठीक है, उसके ऊपर इस तरह से दिखा रही हूँ, देखिए इस तरह से slowly slowly you have to give a pressure like this. Okay, so that we cannot find more pain, little pain is coming, and also we have to activating the that area and also that point, so that we get instant result. So how you give the pressure and how to give the detection, it is very important. So giving pressure, you should be giving a pressure with a gentle manner. Okay, and also that person should tolerate this pain. You have the you have that much of energy to give a pressure, but should not give that much of pressure to that person. Okay, you have to give little bit pressure and you have to increase the pressure. That person can tolerate the pain. Okay, this is the way you have to gently activate like this. Gently activate the point. Okay, I think everyone know how to give the pressure. Okay, this is very important. After that, you have to tie the methi strip. The next point, the first point is LU1, second point is UB17 and third point is JB34। यानी कि गला बैठा है उस वक्त आप जो भी है, जहां भी है, पेन रखे, पेन के बैक साइड होता है ना, जब भी गला बैठता है तब आप क्या कर सकते हैं, इस पॉइंट को एक्टिवेट कर सकते हैं। उस वक्त आपको पॉइंट एक्टिवेट नहीं कर पाए तो आपको कंफ्यूज हुआ, आपको पता है इस एरिया में ही वो पॉइंट है, तब क्या कर सकते हैं, हाँ, इस तरह से जिमी या पेन को लेके इस तरह से प्रेशर कर सकते हैं। ठीक है, प्रेशर करने से भी क्या होगा, आपका गला बैठा होगा ना, वो भी चला जाएगा। अगर आपको फाइंड आउट नहीं कर पाए, भूल गए पॉइंट, तब इस टेक्निक को आप यूज कर सकते हैं। ठीक है, उसके बाद आपको पेनफुल पॉइंट एक मिलेगा, उस पॉइंट को आप मेथी दाना डाल दीजिए तो आपका गला बैठा है तो चला जाएगा। ठीक है, अभी 3 पॉइंट हो गया। नेक्स्ट, ब्रोंकाइटिस डिक्लाइनिंग पोजीशन। जब ब्रोंकाइटिस होता है यानी कि कंटिन्यूसली वो व्यक्ति काफी हो रहा है जब वो सोता है, उस पोजीशन में, यानी कि रात में काफी बहुत ही ज्यादा होता है। जब पोजीशन होता है जो सोने के पोजीशन में, उस व्यक्ति जब भी सोता है तब काफी स्टार्ट हो जाता है। उस वक्त हमें क्या करना है, LU2 यानी कि लंग्स के सेकंड पॉइंट LU2। जब हमने डाला है ना LU1 फर्स्ट, जब क्रोनिक ब्रोंकाइटिस होता है तब LU1 यूज करते हैं। जब रात में ब्रोंकाइटिस का लक्षण हमें दिखाई दिया तब हमें क्या करना है, LU2 को एक्टिवेट करना है पॉइंट को। LU1 के थोड़ा ऊपर आता है LU2। ठीक है, LU1 हमने जाना है ना पहली बार, LU2 थोड़ा ऊपर आता है। ठीक है, थोड़ा नेक्स्ट ही आता है, LU1 है, नेक्स्ट ही LU2 होता है। इसे भी इसी तरह से प्रेशर देना है। ठीक है, प्रेशर इज वेरी इंपॉर्टेंट, आपको प्रेशर देना। उसी वक्त क्या होगा, खांसी कम हो जाएगा और आपको अच्छी तरह से प्रेशर देने के बाद मेथी स्ट्रिप डालना पड़ेगा। ठीक है, पहला क्रोनिक ब्रोंकाइटिस में LU1 यूज करते हैं और प्रातःकाल की खांसी है तो UB17 यूज करते हैं। जब गले बैठता है तो GB35 यूज करते हैं। और फोर्थ वन कब होगा, जब हम रात को सोते हैं उस वक्त हमें खांसी है, उस वक्त क्या करना है, LU2 को एक्टिवेट करना है। थोड़ी ऊपर आती है,
मैंने छोटा मार्क किया है, LU1 को बड़ा किया था इसलिए LU2 को छोटा मार्क किया, ठीक है। और नेक्स्ट अक्यूट ब्रोंकाइटिस, यानी कि 1 वीक या 2 वीक का जो भी खांसी है उस वक्त को उस खांसी को क्या बोलते हैं हम? अक्यूट ब्रोंकाइटिस बोलते हैं। इसे UB13 सेडेट करना है, यानी कि यूरिनरी ब्लैडर का 13 पॉइंट को सेडेट करना है। इसे किस तरह से डिटेक्ट करेंगे? जब भी बैक साइड ऑफ दी हैंड होता है, हमें पता है कि थंब, कल हमने थंब के ऊपर ही किया था, है ना। एक थंब का सेंटर लाइन करना है, ठीक है। स्ट्रेट थंब पे स्ट्रेट लाइन लगाना है। इस तरह से थंब का स्ट्रेट लाइन लगाना है, ठीक है। उसके बाद थंब का स्ट्रेट लाइन होने के बाद जब भी हमें ए पॉइंट मिलता है ना, उससे हम और एक लाइन लगाना है, इसके ओर इंडेक्स फिंगर की तरफ से थोड़ी दूर में और एक लाइन लगाना है, ठीक है। इस तरह से दिख रहे हैं ना, यहाँ सेंट्रल लाइन है, थोड़ी इंडेक्स फिंगर की तरफ से और एक लाइन लगाया थोड़ी दूर, ठीक है। जहां यहाँ का डिस्टेंस और इस डिस्टेंस जो है, दोनों का डिस्टेंस है ना, बीच में ही ए पॉइंट आ जाता है, यानी कि यूरिनरी ब्लैडर 13, ठीक है। थंब के एरिया में है, ठीक है। इससे इस डिस्टेंस में बीच में ही यूरिनरी ब्लैडर 13 आता है, ठीक है। जिस व्यक्ति में 15 डेज में खांसी है, 1 वीक के होने के बावजूद उसका काफी खांसी कम नहीं हुआ, उस व्यक्ति को क्या करना है? UB13 को मेथी दाना लगाना चाहिए। लगाने से पहले हमें एक्टिवेट करना है पॉइंट, उसके बाद ही मेथी को लगाना है, इससे खांसी कम हो जाता है, ठीक है। और प्रातः काल में खांसी, और इसमें भी खांसी बहुत ही ज्यादा हो जाता है, और एक तरफ से खांसी होता है उसमें भी प्रातः काल में ही खांसी ज्यादा होता है। उसमें कौन सा पॉइंट लगा सकते हैं? UB12, यानी कि अभी UB13 लगाया है, अभी और एक पॉइंट है UB12। इसमें क्या होता है और थोड़ा ऊपर आ जाता है, UB13 हमने लगाया ना, थोड़ा ऊपर, इसे UB12 बोलते हैं, UB12। आप एक बार चार्ट देख लीजिए, how to detect you can know by my what I am showing. After that you have to see the chart and confirm the point on your hand. You just draw the line and you have to find the points, okay. After marking this point you have to check it out. जो व्यक्ति में थोड़ा खांसी है, लंग्स इम्यूनिटी कम है, उस व्यक्ति में क्या होता है? इस पॉइंट में पेन होता है, थोड़ा सा पेन होता है। इससे हमें पता चलता है कि एनर्जी थोड़ा कम है। जब हम पॉइंट प्रेस करते हैं, उसके बाद मेथी डालते हैं उस पॉइंट में, तो हमारा एनर्जी अच्छी बन जाएगी। जो मेथी डालते हैं कोई प्रॉब्लम नहीं होता, जो भी साइड इफेक्ट नहीं होता, जो एनर्जी है हमारे बॉडी में वो बैलेंस होता है। यहाँ हम क्या कर रहे हैं? जो भी एनर्जी होता है, एक एक ऑर्गन के लिए एक इतना एनर्जी चाहिए, और एक every organ has its own frequency to perform their work, so that after putting this methi, what happens? It will increases their frequency of the organ, so that it can perform their work properly, ठीक है। जो हम मेथी डालते हैं तो एनर्जी लेवल बैलेंस करता है। जिस ऑर्गन में ओवर एक्टिव हो, यानी कि लंग्स ओवर एक्टिव है, तो ही क्या करेगा? बैलेंस करेगा। जब अंडर एक्टिव है
तब भी हम मेथी डालने से क्या होगा, मिडल यानी कि बैलेंस होता है, एनर्जी बैलेंस होता है। इसी तरह से हम ट्रीटमेंट देते हैं। एनर्जी है यानी कि ब्लड फ्लो ही है जो हम ट्रीटमेंट करते हैं, इसी टेक्निक से ही करते हैं जो एनर्जी बैलेंस हो जाता है। ठीक है, आज ब्रोंकाइटिस के बारे में ही डिस्कशन हो गया। कल और टॉपिक यानी कि खांसी में ही कुछ टॉपिक्स है, उसके बारे में डिस्कशन करेंगे। आप सभी हमें व्हाट्सएप में भेज दीजिए। अभी देख रही हूँ किसी ने नहीं भेजा शायद। ठीक है, अभी जो भी आपका क्वेश्चन है पूछना है पूछ सकते हैं। 1 मिनट। जो इस आज का सेशन है उसी टॉपिक के ऊपर आप बात कर सकते हैं। ठीक है, जिसे बात करना है अपने आप को अनम्यूट कीजिए और जो भी क्वेश्चन है पूछ सकते हैं। हैंड राइज कीजिए तो क्या होगा, सब लोग अच्छी तरह से पूछ सकते हैं। मैम ये जनरली ब्रोंकाइटिस मींस कि जैसे आपको अस्थमेटिक, माइल्ड अस्थमेटिक, हाँ, इजंट इट? हाँ, वो क्रोनिक हो गया तो बहुत ही प्रॉब्लम हो जाएगा। मतलब एक्चुअली आपको एलर्जेटिक होता है। मतलब आपको खांसी आ रही है लेकिन साथ में आपको थोड़ा सा सांस का भी प्रॉब्लम आ रहा है। हाँ, पहले क्या होगा, जो कोल्ड और कफ होता है, खांसी होता है, 3 दिन में 5 दिन में क्या होता है, हम टैबलेट ले लेंगे, जो इन्फेक्शन है चली जाती है। तो रेगुलर फिर खांसी खांसी। उसी वक्त क्या होता है, चले जाता है। लेकिन क्या होता है, कुछ खांसी कंटिन्यू होता है। वो क्या होता है ना, मैंने बताया ब्रोंकियल्स स्वेलिंग हो जाता है। और स्वेलिंग होने से तो क्या होगा, एयर पैसेज में प्रॉब्लम होगा। वो एयर जी हाँ, पैसेज में प्रॉब्लम होगा जब हम कुछ क्या करते हैं, कुछ टैबलेट्स लेते हैं, वो तो ठीक हो जाता है। उसके बाद हम क्या करते हैं, वापस उसी एनवायरनमेंट में जाते हैं, सेम स्मोकिंग करते हैं या कुछ इसी तरह से लाइफस्टाइल में कंटिन्यू कर लेंगे, तो क्या हो जाएगा, तो फिर से वो आएगा और थोड़ी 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 यानी कि स्लो पॉइजन की तरह हमारे लंग्स में डिपोजिशन होना चालू हो जाएगा। जब भी देखते हैं एलर्जिक अस्थमा हो जाता है, और कुछ लोगों में इमीडिएटली यानी कि कुछ में इम्यूनिटी कम होता है। जहाँ भी जाए ठंड लगे तो खांसी हो जाता है, कोल्ड हो जाता है, ये सभी सिम्टम्स आ जाता है। ये लॉन्ग टर्म की हो जाता है। जो भी है लंग्स का कैपेसिटी, वो स्वेलिंग होता है ना, जो ब्रोंकियल्स, उसे ठीक करना है, नॉर्मल स्टेज में लाना ही है। क्या होता है, कुछ हमारा लाइफस्टाइल जो भी है वो नॉर्मल स्टेज में नहीं होता। जब हम टैबलेट लेते हैं तो ठीक हो जाता है, और फिर से जो हम छोड़ देते हैं, वो क्या होता है, कंटिन्यूएशन में फिर से हमें आने का चांसेस बहुत ही होता है। जो स्वेलिंग होता है टेम्पररी नहीं रिलीफ करना है, हमें क्या करना है, परमानेंट रिलीफ करना है। इसलिए ये पॉइंट बहुत ही अच्छा रिजल्ट जाता है। ये कहने की अस्थमा है वो नहीं जाएगी, ये तो गलत है। लेकिन हमारा ठीक तरह से लाइफस्टाइल और डाइट और इस कुछ पॉइंट्स की वजह से जो भी है उसे भी क्लियर कर सकते हैं। लेकिन कंटिन्यूएशन इज वेरी इंपॉर्टेंट, यानी कि मैंने 1 वीक कर दिया, ठीक है, वो चला जाएगा, ये तो प्रॉब्लम है, ये नहीं हो पाएगा। जो क्रोनिक पेशेंट है यानी कि अस्थमा है, उस व्यक्ति में क्या करना है, 3 मंथ्स कंटिन्यूएशन दे हैव टू डू। पेशेंस रखना है लेकिन करना है। कुछ पॉइंट्स ऐसा है, ठीक है, इमीडिएटली स्टॉप हो जाता है, और जो भी प्रॉब्लम है इमीडिएटली स्टॉप होते हैं। लेकिन फिर हम जाए उसी वक्त, यानी कि जब डस्ट एलर्जी होता है उस व्यक्ति डस्ट के पास ही जाता है, तो क्या होगा, फिर से डस्ट एलर्जी हो जाएगी। और स्वेलिंग रेट होता है ना अल्वियोल में और ब्रोंकियोल में, उसे डिक्रीज करना ही है उस व्यक्ति में। जहाँ भी है जो इसलिए होता है कि वायरस भी होता है, वायरस होता है, बैक्टीरिया की चांसेस होता है, और उनका लाइफस्टाइल भी होता है, सब कुछ होता है। तो आपने तो मैम मेरे को जो अभी चल रहा है ना पूरा वो डिस्क्राइब कर दिया। मेरे को यही है टोटल ओके। मतलब अस्थमेटिक इफेक्ट आ गया था। एक बार मैं कहीं गया था वहां से, उसके बाद से हम्म। फिर क्या है, मेरे को डस्ट की एलर्जी है। अभी मेरे को गला खराब हुआ 2-3 दिन हम्म। में। मैं हालांकि टेबलेट्स नहीं लेता, होम्योपैथिक से ठीक करता हूँ। हम्म। उसके हम्म। बाद मैंने प्रेशर सारा सीखा है आपके साथ, दीपक जी के साथ। हम्म। तो हम्म। प्रेशर पॉइंट्स कई बार
नहीं याद रहते हैं मुझे, तो बिल्कुल ही भूल जाता हूँ, ढूंढने पड़ते हैं। अभी आपने जो बताया वो मैंने पॉइंट लगाया भी है, ये तो मेरे को है, लेकिन मेरी वाइफ को पहले हुआ था, उसको अभी 15 दिन से खांसी है और लेटते ही हाँ। खांसते है, बट ये शी डज नॉट हैव अस्थमेटिक प्रॉब्लम। जो हो सकता अस्थमेटिक है नहीं है। हाँ, क्या होता है उस वक्त, क्या होता है, हमारा इम्यूनिटी भी अच्छी है ना, इसलिए एक साल में एक बार आ जाता है जो भी जी हाँ, हमारा सर्कमस्टेंस होता है, वो तो जी अच्छी ही हाँ। है, एक ईयर में एक बार होना ही चाहिए। इसका मतलब है हमारा इम्यून सिस्टम अच्छी है, जो भी आता है उसे अच्छा। बाहर डालने के लिए करता है। ठीक है, इसलिए डोंट अच्छा। वरी। जो भी है, आज आपने जो पॉइंट सभी जाना है, उस पॉइंट को आपके वाइफ के ऊपर ट्रायल कीजिए। आपने श्योर। अभी जाना है किस तरह से प्रेशर देना है, शायद जी हाँ। आपने आज जाना है, इसी तरह से स्लाइटली प्रेशर दीजिए तो अच्छी रिजल्ट आएगा। कल अच्छी रिजल्ट आएगा, शायद 5 to 10% ठीक। तो अच्छी रिजल्ट आ जाएगी। ठीक राइट। है, आज थैंक यू। कीजिए, try कीजिए। थैंक यू। ओके, मैडम थैंक यू सर। UB12 का क्या सिम्टम्स है? UB12 क्या सिम्टम्स होता है? UB12 में भी काफी ज्यादा आता है, यानी कि अच्छा। प्रातः काल में ही काफी ज्यादा आता है। हाँ, खाली खांसी हम ज्यादा हो। हाँ, काफी ज्यादा होता है, तो कंट्रोल नहीं कर पाते, इतना कंटिन्यूएशन आता है, उस वक्त UB12 को हमें एक्टिवेट करना। वूपिंग कॉफ का जैसा। हाँ, वूफिंग कफ, वो क्या है ना, ब्रोंकाइटिस में वो भी है, जहाँ टाइम हम एक एक ऑर्गन को एक एक टाइम होता है, हाँ। इसीलिए जो जिस टाइम में जो प्रॉब्लम और सिम्टम्स आपको दिखता है, उस टाइम में हमें देखना है, प्रातः काल में है या रात में है। उसके लिए आपको जो भी पॉइंट्स है, सेम सिम्टम है, लेकिन टाइमिंग चेंज होने से क्या होगा, पॉइंट्स भी टाइमिंग चेंज होगा। इसलिए आपको एक लिस्ट बना, इसलिए हम बोलते हैं कि आपको जो समझे एक नोट्स बना दीजिए, तो आपको इजीली अवेलेबल हो जाएगा, मिल जाएगा। ठीक है, नहीं, टाइम अगर फर्क होने से या पॉइंट भी चेंज होगा। हाँ, इसलिए मैंने डिवाइड किया है कि कब प्रातः काल में हुआ तो कौन सा पॉइंट, और रात में हुआ तो क्या कौन सा पॉइंट, गले बेटा है तो कौन सा पॉइंट, इस तरह से। जब मैंने बताया कि प्रातः काल का मीन्स उस वक्त उसी पॉइंट को यूज करना है। अच्छा, अगर आज जो 6 पॉइंट्स दिखाया वही। हाँ, 6 पॉइंट ही है, क्योंकि अभी है लेकिन कंफ्यूज हो जाते हैं ना, इसलिए एक टॉपिक में उतना ही पॉइंट दिखाई तो आपको समझ में आ जाएगा, हाँ। इसलिए उतना ही पॉइंट दिखाया। और कौन सा ग्रुप में डालना है? विच अ, व्हाट्सएप? आजादी ग्रुप में है ना, एक ग्रुप में लिंक भेजा है सर ने, उस लिंक को ज्वाइन कीजिए, उसमें जो भी आप प्रैक्टिस करेंगे वो सभी फोटो डालना है उसमें। ठीक है, जिस व्यक्ति आजादी ग्रुप में नहीं है, 51 रुपीज दे के, वो सर जी का नंबर है, पेटीएम और गूगल पे जो भी है, उसमें 51 रुपीज का पेमेंट करने के बाद फोटो जो स्क्रीन शेयर होता है ना, सॉरी स्क्रीनशॉट को सर को भेज दीजिए, तो सर ग्रुप में ऐड कर देंगे। हम है आजादी ग्रुप में है, ओके, ठीक है। मगर खाली वहां से ज्वाइन करना पड़ेगा हमको। हाँ, उसके अंदर से प्रैक्टिस ग्रुप पॉइंट को वन कौन सा ज्वाइन बोले करना। थे आप? यस यस, ठीक है, ठीक। हाँ, पहला पॉइंट कौन सा बोले थे आप? फर्स्ट पॉइंट LU1। फर्स्ट पॉइंट LU1 का था। L1 से स्टार्ट हुआ था ना? हाँ, LU1 से ही स्टार्ट हुआ था। मैं 10 मिनट लेट ज्वाइन किया ना, इसलिए पूछ रहा हूँ। हाँ, नहीं नहीं, वो ब्रोंकियोलाइटिस क्या होता है उसके बारे में सब कुछ डिस्कस करने के बाद मैंने पॉइंट स्टार्ट किया है, इसलिए आपको 10 मिनट्स में वो डिस्क्रिप्शन आपको मिस हो गया है। ठीक है, सब लोगों को आज अब तक तो मेरे साथ है, थैंक यू वेरी मच। मैडम, और एक डाउट है, वो ब्रोंकाइटिस